Hello everyone, my name is Nilesh. I'm your chemistry mentor. Welcome all of you on Unacademy Escape Velocity. Before I have to start my session, I would like to introduce more about myself. I have a 9 plus of year of experience in IIT JEE, NEET and various Olympiad preparatory exams. And 9 year was a quite productive for me. I produced very good results wherever I worked. I worked for all the leading institute of the country who are producing best ranks for the students, and I played key role everywhere. Okay, here on Unacademy Studio, along with me, there are other subject mentors also, so you can get a complete access of this teaching. Along with them, you can get my very personalized care, very personalized attention, problem solving, and the best of knowledge from my side. You will get that here on Unacademy Scapulosity Studio. Okay. Generally, what is limitation in your schools, coaching, or wherever you study? If there are teachers are limited, then your knowledge would be also limited. So here on Unacademy, there are so many teachers, different vibrancy they have, different style of teaching, different methodology they have. So it would be a great help for your improving knowledge. Okay. What I believe that teachers are the source of knowledge. If you have that many of teachers, then your knowledge would be also great. There are different courses are available on our Unacademy Plus platform, so you can get a complete access of these courses. Okay. And you can take your education from here completely. Now come to the one point that is the most important point, and that point is offline and online classes. This mode is online. So generally students and parents believe that offline mode is a more interactive than that of online. But I want to make you believe that online classes is also that much of attractive, even the more attractive than that of our offline classes. Here student can directly place their doubts on the chat box, and the teacher can immediately reply to that doubts, and overall the student doubts gets over very easily here. So very interactive, and simply, as we know that technology makes our life easy. 10 years before, we were quite backward for technology wise. Now that technology changed our life completely. You may observe in our surrounding that effect of technology. The same technology we try to introduce in our education, and you can get that advantage of all these new technologies for your betterment and improvement, okay, in performance in your schools and various competitive exams. Now come to the point, how you can get the access of all these classes. So first thing, this subscription you need to take from that Unacademy. That subscription available on monthly, quarterly, half yearly, yearly, and that 2 yearly. Generally I suggest to the student go for yearly at least, okay, or maybe 2 yearly course. So yearly and 2 yearly courses, that is available here yearly on 30,000, and the 2 yearly it is 48,000. So now come to the point, 30,000. First of all, this is very, very, very less amount. Whatever the education and the quality of teaching you will get here, for this, for that, this 30,000 is nothing. It is a very, very less. Okay. Generally, what I see in the metro city is for the students, if they are going their schools or maybe their pre-university colleges, okay. So in their travel allowances would be somewhere close to this 30,000 yearly. Okay, so here it is on 30,000, you are getting complete IIT JEE course. In that, there is a physics, chemistry, maths, all three subjects are there. And moreover, you will get that choice of your mentor, any one mentor who you can pick. And moreover, that how this facility is more effective for your preparation, I'm telling you. I'm teaching in online way and as well as on offline way. Suppose in offline classes, I'm teaching to roughly 2000 students on a day-to-day basis. Okay, but it's highly impossible to interact 2000 students on a day-to-day basis. Suppose there are
20 students, they have doubts in one particular topic, another 10 have a different doubts, another 10 have a different doubts, another 10 have a different doubts. So in that way, all the students' doubts cannot be solved in a single day. Okay, fine. So like myself, there are other 10 teachers will also come, so they would be also unable to solve the doubts of the each and every student. But here it is on the Unacademy, there are all the resources would be helpful for you. Whenever, wherever you want to get any kind of doubts, any kind of recovery classes, any kind of session, you missed it or you are finding difficult, you can get it on the repetition basis, or you know, again and again you can watch it, you can get it, you can read it from here, and it would be most helpful for your preparation. Now come to the point, that is 30,000. You want some discount on that, so you can get that another 10% discount here, okay, by using this code is NBLIGHT10. By the 10% additional discount, you will get that. So your fees 30,000 will become 27,000 and 48,000 will become 43,200. So overall the fees gets reduced by 10%. Overall it would be advantage for you. So use this code NBLIGHT10. Okay, fine. So don't wait, go for your mobile, download this Unacademy learning app, and on that app, whichever your choice of course, you can pick from there. If you are a student of IIT JEE, you can pick the IIT, or if you are a student of other any courses, you can pick that course as per your choice. Fine. Now this NBLIGHT10 code, that code would be always applicable for all the courses, okay, whether you want to pick IIT, NEET, or whichever the course you want to pick, for that all this will be applicable. 10% additional discount. Now come to our session. Today's chapter is IONIC EQUILIBRIUM. Before I have to start this chapter, I will tell you about IONIC EQUILIBRIUM. This chapter belongs to our 11th class chemistry. Okay. School exam point of view, important. Okay. Competitive exam, also very very important. JEE Mains, one question is fixed. Okay. JEE Advanced, there would be minimum two questions. It can be sometime two or more than two questions in a mixed concept form can become. So chapter start karne ke pehle thoda iska baseline prepare karte hain. Is chapter mein karna kya, padhna kya, theek hai. So aap yahan pe diagram mein dekh sakte hain. One student is here. He is in his curiosity. Try to watch and observe what exactly inside this test tube. Okay. So tube mein ek solution hai. Ab baat aati solution kya ho sakta. Solution एक एसिडिक हो सकता है या बेसिक हो सकता है या न्यूट्रल हो सकता है. थ्री केसेस कैन बी पॉसिबल. ठीक है. अब इस सॉल्यूशन में ओनली एसिड हो सकता है या ओनली बेस हो सकता है या फिर मिक्सचर ऑफ एसिड एंड एसिड हो सकता है, मिक्सचर ऑफ बेस एंड बेस हो सकता है, मिक्सचर ऑफ सॉल्ट एंड सॉल्ट हो सकता है. अब उसमें भी एक और पॉसिबिलिटी है. जब टू एसिड्स मिक्स हो रहे हैं तो वन एसिड कैन बी स्ट्रॉन्ग एसिड, अनदर कैन आल्सो बी स्ट्रॉन्ग. वन वुड बी वीक, अनदर वुड बी स्ट्रॉन्ग, एंड अनदर केस वुड बी बोथ एसिड कैन बी वीक. सेम केस फॉर द बेस, बोथ द बेसिस कैन बी स्ट्रॉन्ग बेस, बोथ द बेसिस कैन बी वीक बेस, वन बेस कैन बी स्ट्रॉन्ग, वन बेस कैन बी वीक बेस. ठीक है. तो ये सब चीजें के ऑब्जर्वेशन के बाद हमें ये यहाँ पे पीएच कैलकुलेशन पढ़ना है, जो इस चैप्टर का सबसे मेन पार्ट है. मतलब आपको जो भी सॉल्यूशन सैंपल मिलेगा उसमें जितनी मैंने पूरी पॉसिबिलिटीज बताई, वो पॉसिबिलिटीज होने के बाद आपका जो फाइनल पीएच आता है, दैट इज एच प्लस आयन कंसंट्रेशन, जो हमें कैलकुलेट करना है, वो इस चैप्टर में हमें करना है. ठीक है, दैट इज इंपॉर्टेंट. सो पहली चीज, चैप्टर बहुत बहुत ईजी है, ऐसा कोई डिफिकल्ट नहीं है. ठीक है. एंड अबाउट माई टीचिंग, आई वॉन्ट टू टेल यू, आई ऑलवेज थिंक्स कीप्स वेरी ईजी. और जब आपको कोई चीज इजी लगती है, देन यू आर अप्रोचिंग टू दैट थिंग्स. और जब अप्रोच करना शुरू हो जाता है, ऑटोमेटिकली उसमें सक्सेस मिलना शुरू हो जाती है. ठीक है. तो लेट स्टार्ट अवर फर्स्ट पॉइंट, हियर इट इज, दैट इज इलेक्ट्रोलाइट्स. तो देखो ध्यान से सुनना, इलेक्ट्रोलाइट्स थोड़ा बहुत पहले सुना होता है. जनरली क्या होता है इलेक्ट्रोलाइट्स, वाटर एक पोलर सॉल्वेंट है. ठीक है. हम उसमें
किसी सब्सटेंस को डिसॉल्व कर रहे हैं। अब यहाँ पे सब्सटेंस जो होते हैं वो कुछ नहीं है, सिर्फ अपने केमिकल कंपाउंड्स होते हैं। इलेक्ट्रोलाइट्स भी कुछ और नहीं है, हमारे केमिकल कंपाउंड्स। जब हम कुछ सब्सटेंस को वाटर में डिसॉल्व करते हैं और दैट सब्सटेंस गेट डिसोसिएटेड इनटू देयर आयंस, देन व्हाट वी गोना से दैट सब्सटेंस आर इलेक्ट्रोलाइट्स। ठीक है, तो इससे क्या समझ में आया कि अगर पोलर सॉल्वेंट वाटर में इलेक्ट्रोलाइट्स डिसॉल्व हो रहे हैं, इफ दे आर डिसोसिएटेड इनटू देयर आयंस, देन नेचर ऑफ इलेक्ट्रोलाइट वुड आल्सो बी पोलर। क्लियर? तो बोलने का मतलब है एन इलेक्ट्रोलाइट इज अ सब्सटेंस दैट प्रोड्यूस एन इलेक्ट्रिकली कंडक्टिंग सॉल्यूशन व्हेन डिसॉल्व इन अ पोलर सॉल्वेंट लाइक वाटर। द डिसॉल्व इलेक्ट्रोलाइट सेपरेट इनटू कैटायंस एंड एनायंस इन द सॉल्यूशन। आपके यहाँ पे थोड़ा सा इलेक्ट्रोलाइट शुरुआत में दिख रहा होगा, इलेक्ट्रिक समथिंग। अगर हम इलेक्ट्रोलाइट को डिसॉल्व कर रहे हैं, वहां से हमें कैटायंस और एनायंस मिल रहा है। आयंस मींस चार्ज कैरियर पार्टिकल्स, जहां पे भी चार्ज फ्लो होता है वहां पे इलेक्ट्रिसिटी का फ्लो होता है। ठीक है, तो इलेक्ट्रिसिटी का फ्लो होगा मींस कंडक्शन होगा। आपका जो इलेक्ट्रोलाइट का जो सॉल्यूशन होगा दैट विल बी रिस्पॉन्सिबल फॉर द कंडक्शन। ठीक है, अब बात करते हैं इलेक्ट्रोलाइट्स कौन हो सकते हैं। ठीक है, तो जितने भी जो आपके सॉल्युबल सॉल्ट होंगे, ऑल सॉल्युबल सॉल्ट्स आर इलेक्ट्रोलाइट्स। ठीक है, क्लियर? अब जैसे सॉल्ट्स के बारे में बात आती है, सॉल्ट्स कैन बी स्पेरिंगली सॉल्युबल सॉल्ट एंड डिसॉल्व सॉल्ट और डिसॉल्विंग सॉल्ट। तो जो डिसॉल्विंग सॉल्ट्स होंगे जो कि सॉल्युबल होंगे वो सभी आपके इलेक्ट्रोलाइट्स की कैटेगरी में आएंगे। ठीक है, ऑल एसिड्स एंड बेस आर इलेक्ट्रोलाइट्स। तो हमारे जो प्रीवियस चैप्टर्स से पीरियडिक क्लासिफिकेशन केमिकल बॉन्डिंग, वहां पे हमने एसिड बेस को काफी डिटेल में पढ़ा था। ठीक है, तो उन्हीं सबको यहाँ पे हमने एग्जांपल कलेक्ट करा, एंड दैट एसिड्स एंड बेस जनरली एसिड्स प्रोवाइडिंग H+ आयन, बेस प्रोवाइड्स OH- आयन, एज पर दैट वी क्लासिफाइड देम। ओके, और यहाँ पे मैंने कैटेगराइज करा हुआ है जो दिया हुआ है यहाँ पे ऑल द एसिड्स बेस एंड सॉल्ट्स की कॉम्बिनेशन। आप देख सकते हैं CH3COH दैट इज एसिड, NH4OH दैट इज योर बेस, ओके, एंड सॉल्ट्स ZnSO4 CuSO4 दे ऑल आर इलेक्ट्रोलाइट्स। ओके, बात करते हैं नॉन इलेक्ट्रोलाइट्स की। तो जैसे इलेक्ट्रोलाइट्स डिसोसिएटेड इनटू देयर आयंस, नॉन इलेक्ट्रोलाइट्स दे डू नॉट डिसोसिएटेड इनटू देयर आयंस। व्हाट कुड बी रीजन? जनरली व्हाट वी नो दैट लाइक टू लाइक नेचर डिसॉल्विंग मींस पोलर सॉल्वेंट डिसॉल्व पोलर सॉल्यूट्स। वाटर इज पोलर सॉल्वेंट, हियर इफ इट इज सब्सटेंस आर नॉन इलेक्ट्रोलाइट, सब्सटेंस आर नॉन इलेक्ट्रोलाइट मींस your non-electrolyte must need to have a which kind of nature? Non-polar nature. So here it is, you can see benzene, that is non-polar. Ether, okay, that is also, you know, less polar. Glucose, that is non-polar. Kerosene, that is also not dissolving. Okay, carbon disulfide, that is also not dissolving. Fine, so they will be considering as a non-electrolyte. Okay, इसके बाद में हमें इस चैप्टर जो पढ़ना है दैट इज इलेक्ट्रोलाइट्स, हमें पढ़ना है इलेक्ट्रोलाइट्स। ठीक है, तो इलेक्ट्रोलाइट्स कम्स इन टू कैटेगरी, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट्स, वीक इलेक्ट्रोलाइट। अब देखो, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट्स एंड वीक इलेक्ट्रोलाइट्स मतलब हम जब इलेक्ट्रोलाइट्स को डिसॉल्व कर रहे हैं तो इलेक्ट्रोलाइट्स दो तरह से डिसोसिएटेड हो सकता है। एक हो सकता है कंप्लीटली डिसोसिएटेड, एक हो सकता है डिसोसिएटेड बट लेस देन अवर एक्सपेक्टेशन। ओके, they do not dissociate it 100%. अब ये मतलब नहीं कि 100% नहीं तो मतलब 99%, ऐसा नहीं, मतलब 60%, 50%, 40% they get dissociated, then we consider them as a weak electrolytes. Strong electrolytes, they get dissociated 100% in the solution at all the reasonable concentration under the normal temperature condition. हमें यहाँ पे extreme temperature के बारे में बात नहीं करना। ठीक है, अब बात करते हैं स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट्स में कौन आ सकते हैं। जितने भी जो स्ट्रॉन्ग एसिड्स एंड स्ट्रॉन्ग बेसिस होते हैं वो सभी आपके जो होंगे स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट्स होंगे। तो ये बात में इजीली डाइजेस्ट हो जाती है कि स्ट्रॉन्ग एसिड्स स्ट्रॉन्ग बेसिस आर स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट्स, बट ऑल द सॉल्युबल सॉल्ट्स आर ऑल्सो स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट्स। अब देखो, सॉल्ट, सॉल्ट्स क्या होता है, इट्स फॉर्म बाय न्यूट्रलाइजेशन ऑफ एसिड एंड बेस। एसिड एंड बेस की न्यूट्रलाइजेशन से आपका सॉल्ट बनता है। सॉल्ट में एक कैटायन होता है, एक एनायन होता है। कैटायन कम्स फ्रॉम द बेस, एनायन कम्स फ्रॉम एसिड। ठीक है, ओवरऑल इसमें
आपका जो सॉल्ट होगा उसमें पोलर नेचर होगा, पोलर नेचर होगा तो पोलर सॉल्वेंट इजिली डिसॉल्व होगा, तो दे विल एक्ट एज अ स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट्स। ठीक है, इनके कुछ एग्जांपल देख लेते हैं। स्ट्रॉन्ग एसिड्स, ठीक है, स्ट्रॉन्ग एसिड्स आपके H2SO4, HNO3, ठीक है, HClO4, HI, HBr, HCl, तो ये सभी आपके जितने भी होंगे स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट्स होंगे। स्ट्रॉन्ग बेस NaOH, KOH, RbOH, CSOH, BOH, SROH, होल्ड ट्वाइस, BOH होल्ड ट्वाइस, ऑल दीज आर योर स्ट्रॉन्ग बेसिस, तो दे विल काउंट एज अ स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट। अब बात करते हैं सॉल्ट की। सॉल्ट कैन बी फॉर्म बाय कॉम्बिनेशन ऑफ एसिड एंड बेस, बट एसिड उसमें स्ट्रॉन्ग एसिड स्ट्रॉन्ग बेस का कॉम्बिनेशन हो सकता है, स्ट्रॉन्ग एसिड वीक बेस का कॉम्बिनेशन हो सकता है, वीक एसिड स्ट्रॉन्ग बेस का कॉम्बिनेशन हो सकता है, वीक एसिड वीक बेस का कॉम्बिनेशन हो सकता है। जैसे आप एग्जाम्पल मैंने दिए हुए हैं, और एग्जाम्पल इसका एग्जाम्पल ये है स्ट्रॉन्ग एसिड स्ट्रॉन्ग बेस का, स्ट्रॉन्ग एसिड वीक बेस का, ठीक है, वीक एसिड स्ट्रॉन्ग बेस का, और आपका जो वीक एसिड वीक बेस का कॉम्बिनेशन। तो आप देखो इनको जो बनाने वाले, जैसे NaCl में आपका जो बेस होगा वो NaOH होगा, और HCl को बनाने वाला एसिड होगा HCl, तो यहाँ पे आपका कैटायन होगा, एनायन आ गया। तो आप जैसे देख पा रहे हैं कैटायन इज कमिंग फ्रॉम बेस, एनायन इज कमिंग फ्रॉम एसिड, बाय दैट न्यूट्रलाइजेशन वी विल गेट दैट पोलर कंपाउंड दैट वुड बी इलेक्ट्रोलाइट्स। ठीक है, यहाँ पे NH4Cl में बेस वुड बी NH3 एंड एसिड वुड बी HCl। ठीक है, इधर पर CH3COONa में एसिड वुड बी CH3COH दैट इज अ वीक एसिड, NaOH दैट वुड बी स्ट्रॉन्ग बेस। ठीक है, इधर पे वीक एसिड प्लस वीक बेस आपका CH3COOH दैट वुड बी एसिड एंड NH3 वुड बी बेस। ठीक है, वीक इलेक्ट्रोलाइट दे डू नॉट डिसोसिएटेड 100% फॉर ऑल द कंसेंट्रेशन रेट एट नॉर्मल टेम्परेचर। ठीक है, हमें यहाँ पे बात जितनी भी करना है पूरे चैप्टर को नॉर्मल टेम्परेचर की बात करना, कोई एक्सट्रीम कंडीशन ये सब इनके बारे में बात नहीं करना। ठीक है, तो जो आपके जितने भी जो वीक एसिड्स होंगे, ठीक है, वीक एसिड्स वीक बेसिस होंगे, ठीक है, वो सब आपके वीक इलेक्ट्रोलाइट की कैटेगरी में आएंगे, CH3COH, HCN, ठीक है, NH3, ZnOH, Twice। तो हमने जो केमिकल बॉन्डिंग जो चैप्टर पढ़ा था, पीरियडिक क्लासिफिकेशन पढ़ा था, वहां पे इनकी काफी हमने डिटेलिंग करी, वही चीज यहाँ पे फिर से आपको रिपीट हो रही है इन द फॉर्म ऑफ रिवीजन। अब देखो बात करते हैं मेन पॉइंट पे, ठीक है, कि हमने जो भी चीज पढ़ा उसको समराइज करने की कोशिश करते हैं। समराइज करने के लिए देखिए इलेक्ट्रोलाइट्स, ठीक है, इलेक्ट्रोलाइट्स, सो इलेक्ट्रोलाइट्स कैन बी स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट्स, वीक इलेक्ट्रोलाइट्स। स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट वुड बी स्ट्रॉन्ग एसिड स्ट्रॉन्ग बेस एंड सॉल्ट्स, वीक इलेक्ट्रोलाइट वुड बी वीक एसिड वीक बेस। ठीक है, बट ध्यान से सुनना, हमें ये जो एग्जाम में कोई नहीं पूछने वाला, और व्हाट इज इलेक्ट्रोलाइट, व्हाट इज स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट, व्हाट इज वीक इलेक्ट्रोलाइट्स, ये कोई नहीं पूछने वाला। इन्हें से पढ़ो, समझो, जानो, अपने नॉलेज के लिए इन्हें अपने ब्रेन के किसी पार्ट्स में रख लो, और इस पे ज्यादा टेंशन और ज्यादा प्रेशर लेके नहीं पढ़ना है। ठीक है, हमें जो मेन पढ़ना है वो है इस चैप्टर में पीएच कैलकुलेशन एंड एसिड बेसिस थ्योरीज। ठीक है, तो ये जो आपकी एसिड बेसिस थ्योरी है, ठीक है, इसके अंदर थ्री डिफरेंट साइंटिस्ट थ्योरीज आर गिवन। वन इट इज दैट आरिनियस कॉन्सेप्ट, अनदर वन इज द ब्रॉन्स्टेन एंड लॉरी कॉन्सेप्ट, अनदर वन इज द लुईस कॉन्सेप्ट। तो देखो इनके इंट्रोडक्शन ऑलरेडी हम केमिकल बॉन्डिंग केमिकल बॉन्डिंग में पढ़ चुके होते हैं, यहाँ पर इसको थोड़ा और ज्यादा डिटेलिंग करेंगे। ठीक है, आरिनियस कॉन्सेप्ट वेरी वेरी ईजी, ब्रॉन्स्टेन एंड लॉरी दैट इज इंटरेस्टिंग एंड ईजी, लुईस कॉन्सेप्ट दैट इज ऑल्सो ईजी कॉन्सेप्ट। ओके, तो ये जो भी चीज होगा हम इसे अपनी नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। ठीक है, फिर और आई होप वट एवर वी स्टडी टूडे इट इज ऑल क्लियर टू यू। ओके, थैंक यू, एंड इफ यू लव टूडे क्लास देन प्लीज प्रेस द बटन ऑफ लाइक एंड सब्सक्राइब अवर यूट्यूब चैनल एंड यूज द कोड दैट इज NBLIGHT10 That is for additional 10% discount. Thank you so much.